हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आप सभी का मेरे नए मिनी ब्लॉग में। तो देखिए ब्लॉग आपको पूरा देखिए, बहुत ही मज़ा आएगा दोस्तों, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये देखिए हम लोग अपने गोवा के साइड में नए नए प्लांट लगा रहे हैं, जो कि देख सकते हैं आप कितना ब्यूटीफुल ये प्लांट छोटे छोटे हैं अभी। और ये पूरा लगभग 1000 से 2000 प्लांट नए लगा रहे हैं हम लोग अपने साइड पे, जो कि सारा प्लांट ये जो आपको फ्रंट में आपको वीडियो में दिखी रशियन मैम, वो सारा कॉन्ट्रैक्ट लिया है इस प्लांट का। तो ये देखिए दोस्तों, आपको फ्लावर्स दिख रहे होंगे, लेमन दिख रहा होगा, ये चिल्ली का और ये लेमन ग्रास है। और आपको और नए नए प्लांट, हमको सबका नाम नहीं पता है दोस्तों, लेकिन आप लोग को अगर इसका नाम मालूम होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और ब्लॉग कैसा लगा ये भी ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए मशरूम का, और ये प्लांट है नया एक।